जर्मनी के बारे में हम कई बार सुनते हैं तो हमें ऐसा फील होता है कि जर्मनी बहुत अच्छी जगह है। लेकिन अगर आप जर्मनी के किसी हॉस्पिटल के अंदर जाएं जो कि रात के टाइम में हो तो ये बहुत ज्यादा आपके लिए खतरनाक हो सकता है। जर्मनी के एक हॉस्पिटल जिसका नाम बिल्तीज होता है उसके अंदर सिक्योरिटी गार्ड, यहाँ पे जितने भी नौकरी कर्मचारी होती हैं वो रात के टाइम में जब काम करते हैं तो उनके साथ बहुत ऐसी पैरानॉर्मल एक्टिविटीज होती है जो कि कैमरे में कैप्चर हो जाती है। अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखते हैं तो मुझे प्लीज अपनी राय कमेंट पे बताना और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना।